आज है हमारे बल्क का डे 2 और आज हम ट्रेन करने वाले हैं चेस्ट एंड शोल्डर्स। रमजान होने की वजह से स्ट्रेंथ काफी ड्रॉप हो चुकी थी यूजुअली दिनों से, पर अब जब रमजान खत्म हो चुकी है तो उसके बाद धीरे धीरे स्ट्रेंथ वापस से बिल्ड हो रही है। आई थिंक इट्स अ गुड साइन फॉर मी। यूट्यूब पर धीरे धीरे सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हो रहे हैं और हमने 66 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए हैं। फिलहाल हमारा एक छोटा सा गोल है 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करना। तो अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और इंस्टाग्राम पर हमने 43 फॉलोअर्स कंप्लीट कर लिए हैं, वहां पर भी हमारा सेम गोल है 100 फॉलोअर्स कंप्लीट करना। तो अगर आप ये वीडियो इंस्टाग्राम पर देख रहे हो तो मेरे पेज को फॉलो करना मत भूलना। मिलेंगे फिर बल्क डे 3 में, तब तक के लिए टेक केयर एंड स्टे कंसिस्टेंट।